बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने चैनल टेस्ट एंड ट्रैवल विद उमर में आपको टेस्टी चिकन कढ़ाई बनाना सिखाऊंगा। उसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो 1 किलो फ्रेश चिकन, 2 टेबलस्पून थूम और अदरक का पेस्ट, 2 अदद दरमियानी कटी हुई प्याज, 4 अदद टमाटर, 4 से 5 खाने के चम्मच ऑयल, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून सुरख मिर्च, 1 टीस्पून कुटा हुआ धनिया, 4 अदद सुरख मिर्च, 100 ग्राम दही, 100 ग्राम बटर और गार्निशिंग के लिए अदरक, सब्ज़ मिर्च और धनिया। नाज़रीन तेल हमारा गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे प्याज, और इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारा 5 मिनट हो गए, इसको लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें अदरक और थूम का पेस्ट ऐड करेंगे और इसको 2 मिनट के लिए पकाएंगे। नाज़रीन 2 से 3 मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और हल्की आंच पे 5 से 7 मिनट पकने देंगे इसको। 7 मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे सुरख मिर्च और नमक, और 3 से 4 मिनट के लिए इसको और पकाएंगे। अब हम डालेंगे 4 अदद टमाटर और इसको दम पे लगा देंगे 5 से 6 मिनट के लिए। नाज़रीन टमाटरों का छिलका नरम हो चुका है। 2 से 3 मिनट पकने के बाद ये देखिए, अब इनका छिलका उतार लेंगे और इनको मैश कर लेंगे। नाज़रीन टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे 4 अदद मिर्च और इसको हला के मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम मक्खन। नाज़रीन मक्खन अब मेल्ट हो रहा है। अब हम इसको अच्छा सा भून लेंगे। फ्लेम हम तेज़ रखेंगे ताकि इसकी अच्छे से बुनाई हो सके। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही और इसको अच्छी तरह मिक्स करके भून लेंगे। अब हम इसमें सूखा हुआ धनिया डालेंगे और अच्छे से मिक्स करके इसको भून लेंगे। नाज़रीन चिकन कढ़ाई हमारी रेडी हो चुकी है। तेल अच्छे से ऊपर आ गया है। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। नाज़रीन चिकन कढ़ाई हमारी तैयार हो चुकी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।